करा दिया था भाई इसने। सोनालिक के हिसाब में मेरे को नहीं सोनालिक 750 है की पाड़ दी थी। और 3600 2 साल हो गई ना ट्रैक्टर ले आई। सोनालिका आ दिया था सोनालिक के कितने को नहीं था जा और राजा सोनालिक की में कोली भाई सागा सोनालिक की 4 बार खिलाई की पाड़ दी थी।